हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताऊंगी डिफरेंट प्रोनाउंसिएशन ऑफ द की दो साउंड होती हैं, द और दी। वोवल्स ए ई आई ओ यू की साउंड के वर्ड से पहले हम द को दी बोलते हैं। दी एप्पल, दी एलिफेंट, दी इग्लू, दी ऑरेंज, दी अम्ब्रेला, दी ऑनेस्ट। ऑनेस्ट में ह साइलेंट है, इसलिए इसको प्रोनाउंस करेंगे ऑनेस्ट। इसलिए यहाँ पे द को दी बोलेंगे, दी ऑनेस्ट। और बिफोर कंसोनेंट साउंड वर्ड हम द को द बोलते हैं। द बनाना, द डॉग, द फ्लावर्स, द हाउस, द मैन, द यूनिवर्सिटी। यहाँ यूनिवर्सिटी में य की साउंड आ रही है, इसलिए यहाँ द को द ही बोलेंगे। द यूरोपियन, यूरोपियन में भी य की साउंड आ रही है, इसलिए यूरोपियन से पहले भी द को द ही बोलेंगे, द यूरोपियन।